ब्रिजेश जी, आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करती हूँ। ब्रिजेश जी, सांसों की डोर छूटती जा रही है। ब्रिजेश जी, सांसों की डोर छूटती जा रही है। किस्मत भी हमें दर्द देती जा रही है। मौत की तरफ है कदम हमारे, कि मौत की तरफ है कदम हमारे। मोहब्बत भी हमसे छूटती जा रही है।